तो ये रहे बेस्ट 5 मैकेनिकल कीबोर्ड्स अंडर 2000 रुपीज। अगर आप सबसे सस्ता मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहे हो तो आप एंटी स्पोर्ट्स के MK3400 V3 Pro को ले सकते हो, जो फुल साइज कीबोर्ड है, ब्लू स्विचेस के साथ आता है एंड ये 1300 रुपीज का मिल जाएगा। अगर आपको एक TKL कीबोर्ड चाहिए तो आप एंटी स्पोर्ट्स के MK1000 को ले सकते हो, जो ओटेमो के रेड स्विचेस के साथ आता है एंड इसकी प्राइस है 1600 रुपीज। बट अगर आपको सेम प्राइस में एक 60% कीबोर्ड चाहिए तो आप एंटी स्पोर्ट्स के MK1200 मिनी को ले सकते हो, ये भी रेड स्विचेस के साथ आता है एंड इसका रिव्यू चैनल पे पड़ा है, जाके देख लो। अब अगर आपको ओटेमो रेड स्विचेस के साथ एक फुल साइज कीबोर्ड चाहिए तो आप कॉस्मिक बैट के CBGK28 को ले सकते हो, जो आपको 1750 रुपए का मिल जाएगा। एंड अगर आपको 60% फॉर्म फैक्टर में फुली RGB कीबोर्ड चाहिए जिसमें पर की RGB मिले तो तब आप कॉस्मिक बैट के CBGK23 को ले सकते हो। इसमें आपको दोनों रेड एंड ब्लू ओटेमो स्विचेस का ऑप्शन मिलता है, जो आपको 2200 रुपीज के आसपास का मिल जाएगा, बट कभी कभी ये सेल में अंडर 2000 रुपीज का भी मिल जाता है।